Good morning, students. This is Shashi Verma, your English teacher. And today we are going to do the next chapter, Weathering the Storm in Irsama, written by Harsh Mander. And this is the chapter in Moments book. Okay, chapter number 6. So, here, okay, what is the meaning of withering? What is the meaning of withering? Withering means wither means to something that lower down. Okay, something that lower down. Then so the withering the storm in Irsama, ki Irsama mein ek storm aaya aur us storm ka wither hua. So what were the after effects of this storm that we'll see in this video? Okay, then let's start reading. The cyclone that hit Orissa in October 1999 killed thousands of people and devastated hundreds of villages. For two dreadful nights, Prashant, a young man, was marooned on the roof of a house. On the third day, he decided to go to his village. Did he find his family? So, this story is about a 19-year-old boy, that is Prashant, okay? And what happened? A cyclone hit in Orissa in 1999 ki baat hai ye, 1999 ki baat hai, ki Orissa mein cyclone hit hua October month mein, and devastated means destroyed, okay, destroyed. So wahan par thousands of villages, okay, devastated hue. Then two dreadful nights, dreadful means dangerous, bhayanak nights tak Prashant, jo ek young boy tha wahan par, marooned hota hai, left alone, ek ghar ki chhat par akela raha. Then on the third day usne decide kiya ki use apne ghar jana hai. So did he find his family? Kya usko apni family mili? Okay, let's read it. On 27 October 1999, 7 years after his mother's death. Okay, starting mein unhone hume bataya hai ki uski mother nahi hai, unki death hue 7 years ho chuke hain. Theek hai? Then Prashant had gone to the block headquarters of Irsama, a small town in coastal Orissa, some 18 kilometers from his village, to spend the day with a friend. In the evening, a dark and menacing storm quickly gathered, wind beats against the house with a speed and fury that Prashant had never witnessed before. Heavy and incessant rain filled the darkness. Then what happened there? Prashant had gone to the block headquarters. वो इरसामा, जो कि उसके गांव से, उसका गांव था कालकुदा, वहाँ से इरसामा 18 किलोमीटर्स दूर था. ठीक है, ये ओरिसा के कोस्टल एरिया की बात है. सो वहाँ पर प्रशांत अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जाता है, एक दिन उसके साथ स्पेंड करने के लिए जाता है. पर इवनिंग में ही क्या होता है, डार्क और मैनेसिंग होता है, थ्रेटनिंग स्टॉर्म क्विकली गैदर, एक स्टॉर्म वहाँ पर, तूफान आ जाता है, और जो विंड्स हैं वो बुरी तरह से हाउसेस को बीट कर रही हैं, और जिसकी स्पीड फ्यूरियस है, मींस बहुत तेज़ है, भयानक स्पीड है. और इस तरह का जो रेनफॉल है, इंसेसेंट मींस कंटिन्यूस, जो कंटिन्यूस रेनफॉल है, और बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल है, जिससे चारों तरफ डार्कनेस ही डार्कनेस है. सो इस तरह की चीज़ें उसने पहले कभी विटनेस नहीं की थी. विटनेस मीन्स फेस्ड. एंड एंशियंट ट्रीज वर अपरूटेड एंड क्रैश टू द अर्थ, स्क्रीम्स रेंट द एयर एज पीपल एंड हाउसेज वर स्विफ्टली वॉश्ड अवे. अब क्या था कि जो
पुराने से पुराने ट्रीज हैं वो भी अपरूट होता है, जड़ से उखड़ जाना, वो भी जड़ से उखड़ गए थे और अर्थ के ऊपर क्रैश हो गए थे, ज़मीन पर गिर गए थे, ठीक है। और चारों तरफ क्या क्या था, लोग पानी में बह रहे थे, उनके घर बह रहे थे और चारों तरफ चीख ही चीख थी, स्क्रीम्स मीन्स चीखे चीखे, ठीक है। देन यलिंग, एंग्री वॉटर्स स्वर्ल्ड इनटू हिज फ्रेंड्स हाउस नेक डीप। स्वर्ल होता है राउंड राउंड घूमकर फिर एंटर होना, आना, चलना, उसको स्वर्ल कहते हैं। सो जो एंग्री वॉटर, वॉटर को एंग्री क्यों कहा गया है, क्योंकि वो बहुत फ्यूरियस नज़र आता है, बहुत फास्ट है, तो वो स्वर्ल करता हुआ उसके फ्रेंड के घर में आ जाता है, आ गया। द बिल्डिंग वॉज ऑफ ब्रिक एंड मोर्टार एंड वॉज स्ट्रॉन्ग इनफ टू सर्वाइव द डिवेस्टेशन ऑफ द वाइल्ड्स वेलोसिटी ऑफ 350 किलोमीटर पर आवर। पर उसके फ्रेंड का जो घर था वो ब्रिक एंड मोर्टार होता है, जो सीमेंट का मसाला होता है, उससे मिलकर बना था। सो वो 350 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी के विंड्स को वो सहन कर सकता था, ठीक है। बट उनके साथ कुछ अलग ही हुआ। बट द कोल्ड टेरर ऑफ द फैमिली ग्रू विद द क्रैशिंग ऑफ ट्रीज दैट हैड गॉट अपरूटेड एंड फॉल्ड ऑन देयर हाउस। बट क्या हुआ कि दो बहुत स्ट्रॉन्ग वो थे, ट्रीज थे, जो कि उनके घर के ऊपर गिर गए, जिसने उनके घर की वॉल और रूफ को तोड़ दिया, ठीक है, जिसकी वजह से वाटर उनके घर में आ गया। Then the crazed destruction wrought by the cyclone and the surge of the ocean continued for the next 36 hours. Although wind speed had reduced somewhat by the next morning, to escape the water rising in the house, Prashant and his friend's family had taken refuge on the roof. Prashant will never forget the shock he experienced at his first glimpse of the devastation wrought by the super cyclone in the grey light of the early morning. Then kya tha jo crazed destruction means ki charo taraf aap jahan bhi dekhte ho har taraf destruction hi destruction hai. Wrought means hota hai banana. So is cyclone ne jo ye crazy destruction banayi hai, that the surge of the ocean continued for the, और ये जो ocean का surge था ये 36 hours तक continue रहा, ठीक है। और जो wind speed है वो अब next morning तक थोड़ी reduce हो गई, ठीक है, थोड़ी reduce हो गई, to escape the water rising in the house, जिसकी वजह से क्या हुआ कि वाटर जो है वो घर में राइज नहीं हुआ। देन प्रशांत एंड हिज फ्रेंड्स फैमिली हैड बीन रिफ्यूज ऑन द रूफ। फिर प्रशांत और उसकी जो फ्रेंड की फैमिली है उसने रूफ के ऊपर रिफ्यूज होता है टेम्परेरी प्लेस, उन्होंने वहाँ पर छत के ऊपर वो लोग रहे। देन प्रशांत इस एक्सपीरियंस को, इस डेवस्टेशन के फर्स्ट ग्लिम्स को, फर्स्ट ग्लिम्स होता है लुक, फर्स्ट लुक को वो कभी भी नहीं भूलेगा। क्यों? रोट बाय द सुपर साइक्लोन, जो कि इस सुपर साइक्लोन की वजह से हुआ है। और वो कब उसने उसको ग्लिम्स किया, इन द ग्रे लाइट ऑफ द अर्ली मॉर्निंग। थोड़ा सा तूफान कम हुआ बट स्टिल इट वॉज रेनिंग, सो एट दैट लाइट दे कुड सी देयर सराउंडिंग्स। ओके, अ रेजिंग मीन्स इन एंगर, अ रेजिंग डेडली ब्राउन शीट ऑफ वाटर कवर्ड एवरीथिंग एज फार एज द आई कुड सी। ओनली फ्रैक्चर्ड सीमेंट हाउसेज स्टिल स्टूड इन अ न्यू फ्यू प्लेसेस। क्या कहा है, रेजिंग मीन्स एंग्री, क्योंकि यदि वाटर बहुत तेज स्पीड से भाग रहा है तो उसको आप एंग्री कहेंगे, बहुत तेज स्पीड से भाग रहा है उसको आप एंग्री यानी रेजिंग कहेंगे, कि वाटर जो है क्योंकि फ्लड आ चुकी है वहाँ पर और उनके घर में भी यहाँ नेक तक पानी जो है वो भर चुका है। सो
क्या था कि वो छत के ऊपर से बाहर सराउंडिंग को देखते हैं, तो चारों तरफ उन्हें क्या देखने को मिलता है कि वाटर जो है वो बहुत तेज़ी से बह रहा है और उसके ऊपर की जो एक लेयर है दैट इज़ फिल्ड विद द डेडली ब्राउन शीट ऑफ वाटर, फिल्ड विद द, जहाँ तक भी वो देख सकते हैं उनको वहाँ पर एनिमल कारकासेस, एनिमल कारकासेस मीन्स डेड बॉडीज, ह्यूमन कॉर्कॉप्सेस, डेड बॉडीज फ्लोटेड इन एवरी डायरेक्शन, कि हर डायरेक्शन में डेड बॉडीज ही डेड बॉडीज जो हैं वो फ्लो कर रही हैं, और उनकी जो बिलोंगिंग्स हैं वो भी उनके साथ नहीं बस पानी में बह रही हैं, ठीक है। और केवल कुछ ही सीमेंट हाउसेस के जो स्ट्रक्चर्स हैं केवल वही वो वहाँ पर खड़े हैं, कुछ थोड़े बहुत, ठीक है। ऑल अराउंड इवन ह्यूज ओल्ड ट्रीज हैड फॉलन, टू कोकोनट ट्रीज हैड फॉलन ऑन द रूफ ऑफ देयर हाउस, दिस वॉज अ ब्लेसिंग इन दिस गिव्स बिकॉज द टेंडर कोकोनट्स from the trees kept the trapped family with from starving in the several days that followed. फिर क्या होता है कि चारों तरफ क्या है, huge old trees हैं वो गिर रहे हैं, ठीक है, इतना भयानक तूफान है, but उनके साथ एक कुछ अच्छा भी होता है कि two जो coconut trees हैं वो उनकी roof के ऊपर गिर जाते हैं, जिससे कि उसके ऊपर कोकोनट्स हैं, तो अब भी ये जो दो तीन दिन ये लोग जो रूफ पर रहे हैं, सो इन्होंने कोकोनट लेकर ही अब भूख से अपने आप को बचाया है, ठीक है। देन फॉर द नेक्स्ट टू डेज प्रशांत सेट हडल्ड विद हिज फ्रेंड्स फैमिली इन द ओपन ऑन द रूफ टॉप, हडल्ड मीन्स सैट डाउन, ठीक है, वो उसकी फैमिली के साथ ही रूफ टॉप पर बैठा रहा, ठीक है। देन दे फ्रोज इन द कोल एंड इंसेसेंट रेन, द रेन वाटर वॉश्ड अवे प्रशांत्स टीयर्स, अब इतनी ठंड हो चुकी थी वहाँ पर कि वो ठंड से फ्रोज हो रहे थे, और क्योंकि उनके घर में पानी आ चुका था तो उनके पास कुछ भी नहीं था, इवन उनके क्लोथ्स भी सब वेट थे, तो इसीलिए वो कोल्ड से फ्रोज हो गए थे, जम गए थे, और विद द इंसेसेंट रेन, विद द कंटिन्यूस रेन, ओके। एंड दैट रेन, अब इतना कुछ उसने देख लिया था, वो इतना परेशान हो चुका था कि रोने का भी कोई फ़ायदा नहीं था, रो भी चुका वो, तो उसके जो टीयर्स हैं वो वॉश अवे हो गए इस वाटर, इस रेन के साथ, ठीक है। Then the only thought that flashed through his mind was whether his family had survived the fury of the super cyclone. Was he be bereaved once again? But the only thought that came in his mind was that could he see his family again? क्या वो अपनी फैमिली को फिर से मिल पाएगा, देख पाएगा, ठीक है, क्या उसकी फैमिली उससे अलग हो गई? सो इस तरह की थॉट्स उसके दिमाग में चलती हैं। देन टू डेज लेटर विच सीम टू प्रशांत लाइक टू ईयर्स द रेन सीज्ड एंड द रेन वाटर्स स्लोली बिगिन टू रिसीड, रिसीड होता है टू कम डाउन, ओके, कम हो जाना। सो दो दिन जो प्रशांत ने रूफ पर बिताए वो अब उसके लिए 2 साल के बराबर थे, और अब बारिश रुक चुकी थी और जो वाटर है वो थोड़ा रिसीड हो गया था, कम हो गया था। देन प्रशांत वॉज डिटर्मिन्ड टू सीक आउट हिज फैमिली विदाउट फर्दर डिले, बट द सिचुएशन वॉज स्टिल डेंजरस एंड हिज फ्रेंड्स फैमिली प्लीडेड विद प्रशांत टू स्टे बैक अ लिटिल वाइल लॉन्गर, बट स्टिल सिचुएशन वॉज नॉट नॉर्मल एट दैट टाइम। सो क्योंकि अभी भी सिचुएशन नॉर्मल नहीं थी, तो बट प्रशांत ने कहा कि आई हैड टू गो, मुझे जाना है। सो उसकी फैमिली ने उसको प्लीड किया, रिक्वेस्ट किया कि वो कुछ टाइम और यहाँ पर रहे, क्योंकि बाहर माहौल अभी ठीक नहीं है, बहुत सारा पानी है, कुछ भी उसके साथ हो सकता था। देन ही इक्विप्ड हिमसेल्फ विद अ लॉन्ग स्टर्डी स्टिक एंड देन स्टार्टेड इन हिज एनलाइटन 18 किलोमीटर एक्सपीडिशन बैक टू हिज विलेज थ्रू द स्वॉलन फूड फ्लड वाटर्स।
देन क्या होता है, वो सोचता है कि यस ही हैड टू गो, ही हैड टू गो इन एनी केस. वाई? बिकॉज ही वॉन्टेड टू मीट विद हर विद हिज फैमिली. ओके, सो उसने एक स्टर्डी मीन्स लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग, उसने एक बड़ी लंबी और एक स्ट्रॉन्ग स्टिक ली और 18 किलोमीटर्स यहाँ से उसका गांव था. सो एक्सपेडिशन होता है एडवेंचरस जर्नी, एडवेंचरस एंड एडवेंचरस जर्नी, ठीक है, उसको हम एक्सपेडिशन कहते हैं. सो ये जो 18 किलोमीटर का उसका एक्सपेडिशन था वो बहुत ज़्यादा टेरिफाइंग था और उसने अपनी ये जो एक्सपेडिशन है वो स्टार्ट कर दिया. ओके, और किस में? स्वॉलन फ्लड वाटर, जो बाढ़ का पानी है उसमें वो उसने चलना शुरू कर दिया. इट वॉज़ अ जर्नी ही कुड नेवर फॉरगॉट, और वो इस तरह की जर्नी थी जिसको वो कभी भी नहीं भूलेगा. ही कॉन्स्टेंटली हैड टू यूज़ हिज स्टिक टू लोकेट द रोड एंड टू डिटर्मिन वेयर द वॉटर वॉज मोस्ट शेलो, और उसको अपनी स्टिक बार बार नीचे ज़मीन को टच करनी पड़ रही थी ये देखने, अपने पाथ को फाइंड आउट करने के लिए कि वेदर ही वॉज ऑन द रोड और नॉट. ओके, और कहाँ पर पानी कितना है, उसकी डेप्थ कितनी है. फॉर दैट ऑल्सो ही हैड टू पुट हिज दैट स्टिक इन टू द वॉटर. देन एट प्लेसेस ही वॉज वेस्ट डीप, और कई प्लेस पर वेस्ट तक पानी था, कमर तक पानी था. एंड प्रोग्रेस वॉज स्लो, और उनके जो उसके जो चलने की प्रोग्रेस थी वो बहुत स्लो थी. एट सेवरल पॉइंट्स ही लॉस्ट द रोड एंड हैड टू स्विम, और कई पॉइंट्स पर ऐसा हुआ क्योंकि वाटर के अंदर आपको नहीं पता चलता कि कहाँ आप जा रहे हैं. सो वो लॉस्ट रोड जो है वो उससे लॉस्ट हो गई और उसको तैर कर उस पानी में आगे तक जाना पड़ा. आफ्टर सम डिस्टेंस ही वॉज रिलीव्ड टू फाइंड टू फ्रेंड्स ऑफ हिज अंकल हु वर ऑल्सो रिटर्निंग टू देयर विलेज. दे डिसाइडेड टू मूव अहेड टूगेदर, बट आफ्टर सम डिस्टेंस, कुछ डिस्टेंस चलने के बाद एक अच्छी चीज़ हुई. वो क्या हुई कि उसके फ्रेंड के टू अंकल्स थे जो उसको वहाँ पर मिले, जो अपने गाँव वापस जा रहे थे. अब तीनों सेम गाँव में जा रहे थे और उन्होंने डिसाइड किया कि हम तीनों एक साथ ये जर्नी करेंगे. देन एज दे वेडेड, वेडेड मीन्स मूव फॉरवर्ड, वॉक फॉरवर्ड. ओके, थ्रू द वॉटर्स द सीन्स दे विटनेस ग्रू मोर एंड मोर मेकाबर. मेकाबर मीन्स वेरी डिस्टर्बिंग, वेरी डिस्टर्बिंग. ओके, सो जैसे वो आगे की तरफ बढ़ रहे थे पानी में, जो सीन्स हैं वो वहाँ पर और भी ज़्यादा डिस्टर्बिंग हो रहे थे. किस तरह से दे हैड टू पुश अवे मैनी ह्यूमन बॉडीज, उनको कई ह्यूमन बॉडीज को पुश धकेलना पड़ रहा था. मैन, विमेन, चिल्ड्रन एंड द कारकासेस ऑफ डॉग्स, गॉट्स एंड कैटल दैट द करंट स्वेप्ट अगेंस्ट देम एज दे मूव्ड अहेड. जैसे वो आगे बढ़ रहे थे तो डेड बॉडीज थी, उनको वो साइड में करके फिर उनको आगे बढ़ना पड़ रहा था. एंड इट वॉज वेरी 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 टेरिफाइंग सीन, यू नो. इन एवरी विलेज दैट दे पास्ड दे कुड बेयरली सी अ हाउस स्टैंडिंग, और हर विलेज से, जिस भी विलेज से वो गुजर रहे थे, बेयरली मुश्किल से वहाँ पर कोई घर खड़ा था. ठीक है, प्रशांत नाउ वेप्ट आउट लाउड एंड लॉन्ग. ही वॉज श्योर दैट हिज फैमिली कुड नॉट हैव सर्वाइव्ड दिस कैटास्ट्रॉफ, और इतना कुछ देखने के बाद वो पूरी तरह से एग्जॉस्टेड हो गया, थक गया, और वो वहीं पर बहुत देर तक रोया, ज़ोर से चिल्ला चिल्ला के. और अब वो श्योर था कि अब वो अपनी उसकी फैमिली ये जो कैटास्ट्रॉफ है, ये जो डेंजर है, इसमें सर्वाइव नहीं कर सकी होगी. ओके, देन यस, इवेंचुअली प्रशांत रीच्ड हिज विलेज कालीकुदा. हिज हर्ट वेंट कोल्ड, वेयर देयर
home once stood, there were only remnants of its roof. Some of their belongings were caught, mangled, and twisted in the branches of trees just visible above the dark waters. Young Prashant decided to go to the Red Cross shelter to look for his family. अब वो eventually means जैसे तैसे वो अपने वहाँ पहुँचते हैं अपने गांव, कालीकुदा नाम है जहाँ पर, उसका हर्ट सेंक हो जाता है, वो बिल्कुल ठंडा हो जाता है, मीन्स बहुत दुखी होता है देखकर, शॉक लगता है उसको कि रेमिनेंट्स होता है लेफ्ट ओवर, ठीक है, मैंगल्ड एंड ट्विस्टेड होता है, मैंगल्ड होता है एक दूसरे में उलझा हुआ और ट्विस्टेड होता है मुड़ा हुआ, ठीक है. सो उसका ये सीन देखकर वो एकदम से शॉक्ड हो गया कि जहाँ पर उसका घर होता था वहाँ पर केवल एक छत का छोटा थोड़ा सा हिस्सा उसको दिख रहा है, ठीक है, और उनके जो घर का सामान है वो जो ट्रीज गिर गए थे सड़क के ऊपर उसमें उलझे हुए हैं और ट्विस्ट हैं, मुड़े हुए हैं, ठीक है. एंड दैट वॉज विजिबल अबोव द डार्क वाटर, के ऊपर से वो उस चीज़ों को देख सकता था. उसके बाद इस यंग प्रशांत ने डिसाइड किया कि वो रेड क्रॉस जाएगा, मे बी उसकी फैमिली उसको वहाँ पर मिल जाए. अमंग द फर्स्ट पीपल ही सो इन द क्राउड वॉज हिज मैटर्नल ग्रैंड मदर, वीक विद हंगर. शी रश टू हिम, हर हैंड्स आउट स्ट्रेच्ड, हर आईज ब्रीमिंग. अब रेड क्रॉस में वो गया, वहाँ पर जो फर्स्ट पर्सन उसने देखा दैट वॉज हिज ग्रैंड मैटर्नल, मीन्स अपनी नानी को उसने सबसे पहले देखा, जो कि हंगर से, भूख से बहुत कमज़ोर हो चुकी थी, और वो उसकी तरफ भागती है, उसके हैंड्स जो हैं वो स्ट्रेच्ड हैं उसको मीन्स उसको टच करने के लिए, और उसकी आईज जो हैं ब्रिमिंग होता है ऊपर तक भरी हुई. किससे भरी होंगी आईज? ऑब्वियसली आंसुओं से. सो उसकी आईज जो हैं वो आंसुओं से भरी हुई हैं. इट वॉज अ मिरेकल दे हैड लॉन्ग गिवन हिम अप फॉर डेड. उन्होंने मीन्स ये विश ही छोड़ दी थी कि वो जीवित होगा. ओनली वर्ड स्प्रेड एंड हिज extended family gathered around him and hugged him tight in relief. Prashant anxiously scanned the motley battered group, his brother and sister, his uncles and aunts, they all seemed to be there. Ab uske sare family members jo hain wo wahan par ikattha ho jate hain, theek hai, aur wo sab usse gale milte hain, sab uske paas aa jate hain. अब वो एनिक्शियसली मीन्स बहुत मीन्स कंसर्न उत्सुकता से, ठीक है, वो वहाँ वो देखता है, वहाँ की स्कैनिंग करता है. मोटले होता है मिसलेनियस, वेरियस, ओके, एंड बेटर्ड होता है हार्म्ड. वहाँ पर जितने भी लोग वो रह रहे थे उसकी वो लुक एक ग्लिम्स वो लेता है वहाँ का, और उसने देखा वहाँ पे उसके ब्रदर, सिस्टर, अंकल, आंट्स, ऑल वर देयर, सब वहाँ थे, ओके. देन बाय द नेक्स्ट मॉर्निंग एज ही टुक इन द डेस्परेट सिचुएशन इन द शेल्टर ही डिसाइडेड टू गेट अ ग्रिप ओवर हिमसेल्फ. ही सेंस्ड अ डेथली ग्रीफ सेटलिंग अपॉन द 2500 स्ट्रॉन्ग क्राउड इन द शेल्टर. 86 लाइव्स वर लॉस्ट इन द विलेज. All the 96 houses had been washed away. It was their fourth day at the shelter. So far they had survived on green coconuts, but there were too few to go around such a tumult of people. But kya tha ki wahan par next morning usne ek डेस्पिरेट होता है होपलेस, ओके, एक होपलेस लुक जो है वो शेल्टर पर दिया, एक होपलेस सिचुएशन को उसने शेल्टर में देखा क्या, और उसने ये सोचा कि मैं यहाँ की ग्रिप अपने हाथ में लेता हूँ, यानी एज अ लीडर मैं यहाँ पर कुछ अच्छा करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है. और उसने ये देखा कि वहाँ उस शेल्टर हाउस में 2500 लोग थे,
ठीक है, और 86 लाइफ जो हैं वो लॉस्ट हो चुकी थी उनके विलेज की, और 96 हाउसेस, सभी के सभी हाउसेस वॉश हो चुके थे, मींस बह चुके थे, ठीक है। और ये वहाँ पर उनका फोर्थ डे था, और सो फॉर, और वो किसके ऊपर वो अभी तक मींस खाने में वो क्या ले रहे थे, जस्ट कुछ कोकोनट ट्रीज़, क्योंकि कोकोनट ट्रीज़ जो हैं वो बहुत मींस फ्लेक्सिबल होते हैं, तो मे बी वो झुक गए होंगे तो जल्दी से वो टूटते नहीं हैं, ठीक है। सो जो कोकोनट ट्रीज़ कुछ बचे थे उनसे कोकोनट निकाल कर वो अपना पेट भर रहे थे, ठीक है। देन क्या है, बट देयर वर टू फ्यू टू गो अराउंड सच अ ट्यूमल्ट ऑफ पीपल, बट वहाँ पर उसने देखा कि लोग जो हैं वो चिल्ला रहे हैं, भूख बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, कोई डैमेज्ड है किसी को, मींस एवरीबडी वाज इन पेन देयर, ओके। ट्यूमल्ट होता है नॉइज, कोलाहल, ओके, इन हिंदी वी कैन से। देन प्रशांत ऑल ऑफ 19 इयर्स डिसाइडेड टू स्टेप इन लीडर एज लीडर ऑफ हिज विलेज इफ नो वन एल्स डिड। तो उसने सोचा कि यदि कोई यहाँ पे मींस इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता है तो मैं इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लूँगा, और वो वहाँ पर वो केवल 19 ईयर्स का था, ठीक है। ही ऑर्गेनाइज्ड अ ग्रुप ऑफ यूथ एंड एल्डर्स टू जॉइंटली प्रेशराइज मर्चेंट वंस अगेन टू पार्ट विद हिज राइस। अब उसने एक ग्रुप ऑर्गेनाइज किया यूथ का और एल्डर्स का, और उस सब ने मिलके जो मर्चेंट्स थे वहाँ पर उनको प्रेशराइज किया कि वो खाने के लिए राइस दें। This time the delegation means a group of leaders succeeded and returned triumphantly means with win wading आपको बताया, walking through the receding water with food for the entire shelter। और जब वो वापस आए तो shelter में वापस आए तो food के साथ वो वापस आए। No one cared that the rice was already rotting, और किसी ने केयर नहीं किया कि राइस जो है वो ऑलरेडी रॉटेड हैं, ठीक है। ब्रांचेस फ्रॉम फॉलन ट्रीज वर गैदर्ड टू लाइट अ रिलेक्टेंट एंड स्लो फायर ऑन विच टू कुक द राइस। For the first time in 4 days, the survivor at the cyclone shelter were able to fill their bellies. अब rice आ चुका था, अब जो trees गिर गए थे उनसे कुछ branches निकाले गए, आग जलाई गई और rice पकाए गए, ठीक है। Then यहाँ पर आपका reluctant होता है hesitant, क्यों hesitant है, क्योंकि जो ब्रांचेस है वो भी गीली हैं, ठीक है, और जो गीली लकड़ियाँ होती हैं उनमें आग जल्दी से नहीं लगती, तो इसीलिए यहाँ पे रिलक्टेंट के लिए फायर के लिए रिलक्टेंट वर्ड यूज़ किया गया है, ठीक है। देन बट फिर खाना बना और फोर्थ दिन में पहली बार ऐसा हुआ कि सभी लोगों ने वहाँ पर अपने पेट भर कर खाना खाया। बैलीज होता है स्टमक, पेट। His next task was to organize a team of youth volunteer to clean the shelter of filth, the waste, urine, vomit and floating carcasses and to tend to the wounds and fractures of many who had been injured. अब क्या हुआ, उसना जो next task था वो cleaning का था, क्योंकि shelter में भी कहीं पर waste है, urine है, vomit है, और बाहर भी जो है फ्लोटिंग कार्कसेस जो हैं वो फ्लोट कर रहे थे, मींस बहुत ही बुरा हाल था वहाँ पर और बहुत सारे लोग इंजर्ड थे। सो ऑन द फिफ्थ डे तो उसने वो सब वहाँ पर मैनेज किया, ठीक है, एक ग्रुप बनाया और उसने वो सब वहाँ पर मैनेज किया। ऑन द फिफ्थ डे अ मिलिट्री हेलीकॉप्टर फ्ल्यू ओवर द शेल्टर एंड ड्रॉप्ड सम फूड पार्सल्स, इट देन डिड नॉट रिटर्न द यूथ
task force gathered empty utensils from the shelter. Then they deputed the children to lie in the sand left by the water around the shelter with these utensils on their stomachs to communicate to passing helicopters that they were hungry. The message got through, and after that the helicopter made regular rounds to the shelter, एयर ड्रॉपिंग फूड एंड अदर बेसिक नीड्स. फिर फिफ्थ डे कुछ एक हेलीकॉप्टर था वो वहाँ से ऊपर से उड़ा, शेल्टर के ऊपर से उड़ा, और उसने कुछ फूड पार्सल ड्रॉप किए, बट वो फिर से नहीं आया. तो कुछ जो यंग बॉयज़ हैं उनको डिप्यूट किया गया कि तुम यहाँ सैंड पर लेट जाओ, और उनके पेट के ऊपर खाली यूटेंसिल रख दिया गया ताकि जो भी हेलीकॉप्टर ऊपर से जाता है उन्हें एक कम्युनिकेट वो उनके साथ कर सके, उनको एक मैसेज ट्रांसमिट हो सके कि यहाँ पर लोग भूखे हैं. ठीक है, और कुछ टाइम के बाद जो मैसेज है वो ट्रांसमिट हो गया, और फिर जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनका रेगुलर विजिट स्टार्ट हो गया, और वो उन्हें कुछ बेसिक नीड्स और फूड देखे जाने लगे. प्रशांत फाउंड दैट अ लार्ज नंबर ऑफ चिल्ड्रन हैड बीन ऑफेंड. प्रशांत ने ये पाया कि लार्ज नंबर ऑफ चिल्ड्रन ऑफन हो गए हैं, अनाथ हो गए हैं. ही ब्रॉट देम टुगेदर एंड पुट अप अ पॉलीथीन शीट शेल्टर फॉर देम. उसने सबको इकट्ठा किया और एक पॉलीथीन शीट लेकर उसके लिए शेल्टर बनाया. वीमेन वर मोबिलाइज्ड टू टुक आफ्टर देम व्हाइल द मेन सिक्योर्ड फूड एंड मटीरियल फॉर द शेल्टर. अब विमेन को वहाँ पर मोबिलाइज किया गया, मूव किया गया बच्चों की देखभाल करने के लिए, और जो मेन थे उनको फूड और मटेरियल, शेल्टर के फूड और मटेरियल के लिए लगाया गया. एज द वीक पास्ट प्रशांत वॉज क्विक टू रिकोगनाइज दैट द विमेन एंड द चिल्ड्रन वर सिंकिंग डीपर एंड डीपर इन देयर ग्रीफ. और जैसे ही टाइम गुजरता जा रहा था उसने ये नोटिस किया कि जो विमेन हैं और बच्चे हैं, सिंक होता है डूब जाना, वो अपने दुख में, ग्रीफ होता है दुख, अपने दुख में मीन्स डूबते ही जा रहे थे. सो ही परसुएडेड द विमेन टू स्टार्ट वर्किंग इन द फूड फॉर वर्क प्रोग्राम स्टार्टेड एट द बाय द एनजीओ एंड फॉर द चिल्ड्रन ही ऑर्गेनाइज स्पोर्ट्स इवेंट्स. अब फिर उसने परसुएड होता है मोटिवेटेड, उसने विमेन को मोटिवेट किया कि वो फूड फॉर वर्क प्रोग्राम है एक एनजीओ ने स्टार्ट किया है उसमें वो काम करें. ठीक है, और बच्चों के लिए उसने स्पोर्ट्स इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए. देन ही हिमसेल्फ लव टू प्ले क्रिकेट एंड सो ही ऑर्गेनाइज क्रिकेट मैचेस फॉर द चिल्ड्रन. उसको खुद को भी क्रिकेट खेलना पसंद था, सो इसीलिए उसने बच्चों के लिए क्रिकेट मैच ऑर्गेनाइज किए. ठीक है, प्रशांत एंगेज विद अदर वॉलंटियर्स इन द हेल्पिंग ऑफ विडोज एंड चिल्ड्रन टू पिक अप द ब्रोकन पीसेस ऑफ देयर लाइव्स. द इनिशियल गवर्नमेंट प्लान वॉज टू सेट अप इंस्टीट्यूशन फॉर ऑफन एंड विंडोज. हाउएवर दिस स्टेप वॉज सक्सेसफुली रेजिस्टेड एज इट वॉज फेल्ट दैट इन सच सिचुएशंस चिल्ड्रन वुड ग्रो अप विदाउट लव एंड विडोज. विडोज इसके बाद का नेक्स्ट स्लाइड में है. सो क्या हुआ कि प्रशांत एंगेज हो गया, बिजी हो गया किस चीज़ में, कुछ और वॉलेंटियर्स के साथ उसने विडोज और जो चिल्ड्रन थे उनकी हेल्प की ताकि वो अपनी लाइफ के जो ब्रोकन पीसेस हैं यानी जो ग्रीफ हैं उसको वो भूल सकें. ठीक है, और गवर्नमेंट ने इनिशियली ये डिक्लेयर किया, प्लान बनाया कि इंस्टीट्यूशंस ऑफन्स और विडोज के लिए इंस्टीट्यूशंस खोले जाएंगे. ठीक है, पर हाउएवर बट ये जो स्टेप था ये सक्सेसफुली रेजिस्टेड हो गया, मीन्स उसको मना कर दिया गया, रिफ्यूज़ कर दिया गया. क्यों? क्योंकि ये फील किया गया कि इस तरह के इंस्टीट्यूशंस में चिल्ड्रन विदाउट लव, बिना प्यार के ही, बिकॉज चिल्ड्रन नीड केयर एंड लव, सो वो ऐसे ही बड़े होंगे. Women would suffer from the stigma and loneliness. Prashant group believed often should be resettled in their own community itself, possibly in grieve foster families made up of childless widows and children without adult care. अब क्या उसने ये सोचा कि वहाँ पर इस तरह के institutions में जो women हैं वो भी, क्योंकि अकेलापन होगा, अकेली होंगी वो वहाँ पर, सो वो भी अकेलापन और स्टिग्मा होता है, डिस्करेजमेंट, मिजरेबल, ओके,
कि नोबडी नोबडी इज़ फॉर मी हेयर इन दिस वर्ल्ड लाइक दिस टाइप ऑफ थॉट्स. सो वो भी उसमें सिंक हो जाएंगी. सो इसीलिए प्रशांत का जो ग्रुप था उसको ये विश्वास था कि जो ऑफन है उनको कम्युनिटी में ही रीसेटल करना चाहिए, ठीक है. और पॉसिबली यदि पॉसिबल हो तो जो न्यू फोस्टर फैमिलीज हैं वो कौन सी हों, जो चाइल्डलेस विडोज हों या फिर चिल्ड्रन और ऐसे चिल्ड्रन जो अडल्ट केयर में रह सकें, ठीक है. सो इस तरह से उनको कम्युनिटी में ही रीसेटल किया जाए. सो इट इज़ 6 months आफ्टर द डिवेस्टेशन ऑफ द सुपर साइक्लोन. अभी सुपर साइक्लोन को इस डिवेस्टेशन को हुए 6 months हो चुके हैं. द टाइम प्रशांत वुंडेड स्पिरिट हैज़ हील्ड सिंपली. अब जो प्रशांत की वुंडेड स्पिरिट थी यानी जो उसको दुख पेन मिला था वो अब हील हो चुका है सिंपली बिकॉज क्योंकि ही हैड नो टाइम टू बोदर अबाउट हिज ओन पेन. क्योंकि उसके पास अपने पेन्स को बोदर करने का समय ही नहीं था है. हिज हैंडसम यूथफुल फेस इज व्हाट. उसका जो हैंडसम और यूथफुल फेस है इज व्हाट, वो क्या है. द विडो एंड द ऑफन चिल्ड्रन ऑफ हिज विलेज सीक आउट मोस्ट ऑफ देयर डार्केस्ट आवर ऑफ ग्रीफ. यानी उसके फेस के ऊपर एक चमक है, ठीक है, ग्लो है. और वो क्या क्या ग्लो है और क्यों है, किसकी वजह से है. क्योंकि उसने गांव के लोगों की हेल्प की और स्पेशली जो विडोज हैं या फिर जो चाइल्डलेस सॉरी जो ऑफन्ड है ऑफन चिल्ड्रन हैं उनकी लाइफ में उनकी लाइफ को उसने मीन्स हेल्प किया उसने उन लोगों को फिर से रीसेटल होने के लिए. और डार्केस्ट आर ऑफ ग्रीफ होता है दुख के समय. उनका जो सबसे डार्केस्ट दुख का समय था जब कोई भी हमारे आसपास नहीं होता, ठीक है. सो उस समय में किसने हेल्प की, प्रशांत ने. इसीलिए उसके फेस के ऊपर हिज फेस इज लुकिंग कंटेंटेड. ओके, बहुत सेटिस्फेक्शन उसके फेस पर दिखती थी, ठीक है. सो दिस इज़ अबाउट द स्टोरी. देन बच्चों यू जस्ट ट्राई टू रीड इट योर सेल्फ, अपने आप इसको रीड करना सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड इट. ओके, बिकॉज सेल्फ रीडिंग इज़ वेरी इम्पोर्टेंट. ओके, इट विल एनहांस योर रीडिंग स्किल ऑल्सो and also learn these word meanings and start using these word meanings in your day-to-day talk. Okay, I hope you understand. Thank you students, meet you in the next video. Happy learning.